नमस्कार दोस्तों। कीबोर्ड जो ऑटोमेटिक वर्क करता है डेस्कटॉप में और लैपटॉप में कभी कभी ऐसा होता है मॉन्शंस वगैरह पकड़ने पर कीबोर्ड ऑटोमेटिक वर्क करता है। इसका परमानेंट सॉल्यूशन तो यही है कि कीबोर्ड को चेंज करना पड़ता है। मगर इमरजेंसी में अगर आप चाहते हो कि इमरजेंसी में आपका कीबोर्ड काम करने लग जाए तो एक ट्रिक है। इस ट्रिक को फॉलो करोगे तो आप इमरजेंसी में जो है आपका कीबोर्ड चला भी सकते हो और आपका जो ऑटोमेटिक जो प्रॉब्लम है वो आएगा नहीं। तो उसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा और उस ऐप का नाम है कीबोर्ड लॉकर। तो एक बार मैं कीबोर्ड लॉकर को मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। इसमें सिंपल ये है दोस्तों, अगर कीबोर्ड लॉकर को एक बार ऐप को डाउनलोड कर लेते हो, करने के बाद में उसको एक बार रन करना होता है और नीचे टास्क में आपको ऑटोमेटिकली इसको लॉक करने का और अनलॉक करने का फंक्शन आते रहेगा। जब आप चाहो उसको अनलॉक करो और जब चाहो लॉक कर दो। जब कीबोर्ड ऑटोमेटिक वर्क करने लग जाए चाहे उसको लॉक कर दो तो कीबोर्ड ऑटोमेटिक वर्क करना बंद कर देगा। दोस्तों ऐप डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। ये कम एमबी की फ़ाइल है दोस्तों, 1 एमबी का भी फाइल नहीं है। इसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद में 3 चीज़ें दिख रहा है। आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और उसको रन करना है, रन एज एडमिनिस्टर। इसमें थोड़ा प्रोसेस लेता है 1 मिनट का ऐसा, क्योंकि फर्स्ट टाइम इसको रन कर रहे हैं इसलिए। जैसे अब दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं नीचे कॉर्नर पे जहाँ पे तीर का निशान है उस जगह पे कीबोर्ड लॉकर का फंक्शन आ चुका है। अब मैं इसको लॉक करूँगा तो मेरा कीबोर्ड जो है वो वर्क नहीं करेगा। अब मैंने इसको लॉक कर दिया है। अब मैं इस फोल्डर में रीनेम एक बार टाइप कर लेता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ कि कीबोर्ड जो है वो वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। इसको मैं साइड में ले लेता हूँ। दोस्तों जैसे देख पा रहे हैं मैं स्पेलिंग टाइप कर रहा हूँ बट इसमें कोई रेस्पॉन्स नहीं आ रहा। अब मैं जैसे इसको मैं अनलॉक करूँगा उसके बाद में कीबोर्ड जो है कीबोर्ड जो है वो वर्क करने लग जाएगा। ये 2 बार रन हो चुका है। तो एक बार क्वाइट करोगे तो एक सिंगल पेज दिखाएगा। अब मैं इसको अनलॉक कर दिया हूँ। अब मैं इसको सिंपली रीनेम करूँगा और इसको एक बार टाइप करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए जैसे कि ये कीबोर्ड काम कर रहा है, मगर जो आपका एक्सटर्नल और लैपटॉप का जो कीबोर्ड है उसको आप ना नहीं उसको आपको प्रेस नहीं करना। उसको प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिक वर्क करेगा। आपको जो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है उसी का इस्तेमाल करके आप इसको इमरजेंसी में काम में ले सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।